कंप्यूटर अपग्रेड के साथ मैंने एक टेबल भी बनवाने का प्लान किया था। तो ये मैंने खुद से बनवाई है, मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। तो रूम की स्पेस के हिसाब से मैंने इसको 5 फीट लॉन्ग जो है बनवाया है, और साथ में जो है इसकी हाइट वो तकरीबन 3 फीट है, और जो इसकी विड्थ है वो तकरीबन 2.5 फीट से थोड़ी सी ज़्यादा है। तो कंप्यूटर टेबल के ठीक नीचे मैंने एक शेल्फ बनवाई है जिसके ऊपर मैंने यूपीएस को रखा है, साथ में मेरा राउटर है और साथ में एक्सटेंशन बोर्ड है, कुछ एक्स्ट्रा कनेक्ट करना हो। केबल मैनेजमेंट अभी नहीं की है मैंने। नीचे मैंने एक कारपेट भी बिछा रखी है ताकि एक तो करंट नहीं लगेगा और दूसरा हमारा बच्चा है वो नीचे बैठता है, वो कहीं भी प्लग ना पकड़ ले कोई। माउस पैड जो है वो मेरा रेड गियर का है, और इसके साथ साथ मेरा कीबोर्ड जो है ये भी मल्टी कलर लाइट का है, ये भी रेड गियर कंपनी का ही है। इसमें इस बटन से जो है आप लाइट्स को चेंज कर सकते हैं, और साथ में ब्रीदिंग इफेक्ट भी है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये ऑटोमेटिक लाइट चेंज होता है। और माउस मैंने जो है वो जेब्रोनिक्स का ट्रांसफॉर्मर M सीरीज़ का लिया है, नीचे से स्टील प्लेटेड रहता है, और इसमें ऑटोमेटिकली 7 लाइट जो हैं वो चेंज होती रहती हैं, 2 LEDs लगी हैं इसमें। बस टेबल की मैं प्लानिंग जब कर रहा था तो मुझे ये एस्टिमेट लेना था कि कितने का बनेगा। ऑनलाइन भी मैंने चेक किया था और साथ में मैंने अपने आप से भी चेक किया, तो मेरे को तकरीबन ये 6,000 रुपये की टेबल पड़ी है, और उसके साथ में बनवाने में इसको तकरीबन 2.5 दिन लगे थे। तो मुझे 3 दिन की लेबर पड़ी थी 1000 रुपीज़ पर डे के हिसाब से। तो कुल मिला के money that I don't accept. Something like this.